हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हम सीखेंगे कि रूबिक क्यूब कैसे सॉल्व करें। और बहुत आसान है, बट कुछ स्टेप्स हैं जो हमें फॉलो करने चाहिए। आज से पहले मेरे को भी नहीं आता था। मैंने एक वीडियो देखी, मतलब मैं एक बार में सीख गया। मतलब वो इंग्लिश में थी वीडियो, बाकी मैं हिंदी में बना रहा हूँ, जिससे जो लोग नहीं सीख पाते इंग्लिश वाले कंटेंट क्रिएटर्स की वीडियो, वो यहाँ से सीख लें। और ये बहुत आसान है, बस कुछ स्टेप्स आपको फॉलो करने होंगे एंड यू विल मेक इट लाइक मी। तो ये रहा हमारा क्यूब, और इसमें हम बेसिकली दो एल्गोरिदम यूज़ करेंगे। एक है राइट एल्गोरिदम। तो राइट एल्गोरिदम इज़ लाइक दिस वन अप, क्लॉकवाइज, राइट डाउन एंड काउंटर क्लॉकवाइज। सिंपल। ये मैग्नेटिक नहीं है इसलिए थोड़ा ऐसे रफ चल रहा है। और जो लेफ़्ट एल्गोरिदम है सिमिलर, वन अप, काउंटर क्लॉकवाइज, लेफ़्ट डाउन, क्लॉकवाइज। सिंपल। दो एल्गोरिदम यूज़ करेंगे। अब हम सॉल्व करने के लिए फर्स्ट स्टेप पे जाते हैं। हम येलो बेस लेंगे, उसके बाद हम बनाएंगे वाइट फ्लावर। ओके, लाइक ये पहले यहाँ पे है, ये चेक कर लेंगे। जो पहले पोजीशन में हो उसे ले आओ, और अगर नहीं है तो फिर उनको अरेंज कीजिए। लाइक दिस। अच्छा लग रहा है ना फिलहाल। उसके बाद जो सेकंड स्टेप है उसमें बनाना है हमको वाइट क्रॉस, लेकिन इसका ध्यान रखते हुए लाइक जो पिंक है उसके साथ पिंक ही मैच करना है, ब्लू के साथ ब्लू, ऑरेंज के साथ ऑरेंज एंड ग्रीन के साथ ग्रीन। आपका स्टेप 2 कंप्लीट। इसके बाद हमें बनाना होगा वाइट कॉर्नर अपनी प्लेस पर अकॉर्डिंग टू देयर कलर। ठीक है, जो कलर जहाँ पे होना चाहिए वो वहीं पे आना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे आएगा ब्लू, पिंक एंड वाइट। हम देखेंगे ब्लू, पिंक एंड वाइट कहाँ पे है। चलो जो है पहले उसे उसी की पोजीशन पे पहुंचा देते हैं। इसके लिए मतलब आपको देख के सॉल्व करना होगा, ऐसी कोई प्रॉपर एल्गोरिदम नहीं है। वाइट एंड पिंक हेयर, then green and orange, उसके बाद हम देखेंगे ये लास्ट। बहुत लोगों का ऐसे आ जाता है, तो उसमें पैनिक नहीं होना है। उसमें सिंपल यही मूवमेंट करते रहना है जो हम कर रहे हैं, और वो अपनी पोजीशन में आ जाएगा। ये जब आपका सॉल्व हो जाए, वाइट कॉर्नर सॉल्व हो गए, उसके बाद हम सॉल्व करेंगे मिडल रो अकॉर्डिंग टू देयर कलर। ठीक है, तो हम देखते हैं कि, और जो हम सॉल्व करें मेक श्योर उसके पीछे येलो ना हो, येलो कलर ना हो। जैसे ऑरेंज और ग्रीन, ये हमें लेफ़्ट साइड चाहिए। देख लेना हमें किस साइड करना है, लेफ़्ट और राइट। जिस साइड करना है उसके अकॉर्डिंग हम इसे सॉल्व करेंगे। लाइक ये मेरे को लेफ़्ट में चाहिए तो मैं इसको इससे दूर ले जाऊंगा, सिंपल। और फिर मैं अपनी लेफ़्ट एल्गोरिदम करूँगा। अप, क्लॉकवाइज, डाउन, काउंटर क्लॉकवाइज। सिंपल। उसके बाद उसी साइड 90 डिग्री रोटेट करेंगे
लाइक मेरे को लेफ़्ट में चाहिए तो लेफ़्ट साइड, और राइट में चाहिए होता तो राइट साइड आएगा। ये हो गया सॉल्व। ऐसे ही बाकी सारे कलर्स को आपको मैच करना है। लाइक ये भी लेफ़्ट में ही चाहिए हमको, सो इसे इससे दूर ले जाएंगे। लेफ़्ट एल्गोरिदम फॉलो करनी है हमको, सिंपल। उसके बाद क्यूब को राइट में घुमाना है 90 डिग्री। ये थोड़ा अपोजिट कर दिया मैंने, गलती से हो ही जाता है किसी से भी, बट एल्गोरिदम समझ आ गया होगा आई थिंक सबको, जो भी देख रहे हैं मेरी वीडियो को। और अगर आपको एल्गोरिदम समझ आ गया है तो इट्स नॉट अ बिग डील। लाइक हमको पिंक एंड ग्रीन यहाँ पे चाहिए। अब राइट साइड के लिए बता रहा हूँ मैं, इसको इससे दूर दूसरी डायरेक्शन में अब सिंपल राइट एल्गोरिदम फॉलो करेंगे हम। उसके बाद 90 डिग्री क्यूब एंड ये अपनी पोजीशन में आ गया। ऑरेंज यहाँ पे चाहिए, सेम राइट एल्गोरिदम यूज़ करनी है इसमें भी हमको। ये भी आ गया। ये यहाँ पे अलग है तो कुछ नहीं करना। अगर ऐसा कभी पोजीशन आए तो सिंपली सेम फॉलो करना, जैसे ही निकल जाए, निकल के वहाँ पे पहुँच जाएगा। ठीक है, सेम जो हम पहले कर रहे थे, सेम वही फॉलो कीजिए। वहाँ पे आ गया ना ये। अभी हमको चाहिए राइट में, और राइट में लाने के लिए सेम $90 डिग्री एंड बैक। ये हमारी मिडल रो हो गई सॉल्व प्रॉपरली। अब जब मिडल रो सॉल्व हो जानी है, उसके बाद हमको बनाना है येलो क्रॉस, यहाँ ऊपर येलो क्रॉस। अब मेरी ये पहले जैसी लाइन बन रही है, अगर नहीं बन रही हो कोई प्रॉब्लम नहीं है। या तो ऐसे एल बनेगा, एल बने तो इस डायरेक्शन में एल को रखना है आपको और ये सॉल्व करना है। सेकंड स्टेप में ये लाइन आपकी बन जाएगी। ठीक है, ये हमको ध्यान रखना है, ये ऐसे रखना है, क्योंकि हम इसको ऐसे लेंगे तो हम ख़राब कर देंगे। तो मेक श्योर दिस इज़ लाइक दिस। सिंपल स्टेप, फ्रंट को हम 90 डिग्री घुमाएंगे। ये वाइट यहाँ पे आ गया, देख लीजिए। उसके बाद हमको सिंपल राइट एल्गोरिदम फॉलो करनी है। राइट अप, बैक, डाउन, काउंटर क्लॉकवाइज। अभी जब वापस अपनी पोजीशन में आ जाए तो इसको वापस की पोजीशन में रख देना है। उसके बाद देखोगे आपका येलो क्रॉस बन गया। उसके बाद जो हमको करना है कि क्रॉस सेंटर आने चाहिए। जो एक क्रॉस है सेंटर है, ये अपने प्लेसेस पे आने चाहिए। ये वाले, ये कॉर्नर है। ठीक है, ये या तो दो अपने पोजीशन पे होंगे या चारों। अगर चारों हैं तो वेल एंड गुड, ये स्टेप आप छोड़ सकते हैं। और अगर नहीं है तो फिर आपको ध्यान देना होगा, जो सॉल्व हैं मतलब जो मैच हो रहे हैं आपके, उनको ना राइट हैंड में रखना है, ऐसे इस साइड, जैसे हम ये सॉल्व करें और वो डिस्टर्ब भी ना हो। तो उनको सॉल्व करने के लिए बहुत सिंपल है, हम फॉलो करेंगे डिफरेंट एल्गोरिथम। 1 अप, राइट डाउन, लेफ्ट, लेफ्ट अगेन, फॉरवर्ड, राइट अप, बैक। आई थिंक ये मैंने थोड़ा कंफ्यूजिंग बना दिया है। ऑल्दो सारे अपनी पोजीशन में आ चुके हैं। वो बीच में एक स्टेप मैंने गलत कर दिया था, उसके लिए मेरे को ये रिपीट करना पड़ा। ये मैं वैसे डाल दूँगा।
ठीक है, ऐसे बन जाएगा। जब ये ऐसे बन जाए उसके बाद ये जो कॉर्नर है ना, ये करेक्ट सपोर्ट में लाने हैं, मतलब ये तीनों इससे मैच होने चाहिए लाइक दिस। ये अभी मेरा एक भी नहीं है, आपका एक या फिर दो या फिर तीन आ रहे हैं। जो आपका आ रहा हो ना उसे इस साइड रखना, कोई नहीं आ रहा तो आप कैसे ही कर लो, एक ही बात है। इसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमको करना पड़ेगा राइट बैक, लेफ्ट अप, देन राइट बैक, डाउन, अब आप देखिए कि ये अपनी करेक्ट पोजीशन पे आए हैं या नहीं। नहीं आए तो हम ये दोबारा से रिपीट करेंगे। राइट अपवर्ड, काउंटर क्लॉकवाइज, लेफ्ट अप, क्लॉकवाइज, राइट डाउन, काउंटर क्लॉकवाइज, एंड दिस इज सिंपल। अब देखो कि ये अपनी करेक्ट पोजीशन में आए हैं या नहीं। मेरा एक तो सॉल्व ही हो गया है और बाकियों को देखिए आप। नहीं आए कोई नहीं, जो सॉल्व हो गया उसको यहाँ पे ले आएंगे हम और दोबारा से इसको रिपीट करेंगे। ये अपनी पोजीशन में है, ये अपनी पोजीशन में है और ये अपनी पोजीशन में। अब तीनों अपनी अपनी पोजीशन में आ गए हैं। ऐसे होने के बाद आपको क्या करना है, लास्ट स्टेप सॉल्व द क्यूब, और ये सबसे इजी स्टेप है। और इसके बाद आपका क्यूब सॉल्व है। हम इसको टर्न कर लेंगे डाउनवर्ड। वाइट अब ऊपर है और येलो नीचे है। जो पीस आपका सॉल्व है उसको एक साइड में रखो लाइक दिस बैकवर्ड। अगर कोई नहीं है तो कहीं से भी यूज़ कर सकते हो। अब सिंपल हमको राइट एल्गोरिदम यूज़ करना है जब तक कि सारे क्यूब सॉल्व नहीं हो जाएंगे, सारे क्रॉस पीसेस, ठीक है। तो राइट एल्गोरिदम इज सिंपल। बीच में ऐसा लगेगा मैच्ड अप हो गया सारा, बट ये करते रहना जब तक कि वो अपनी करेक्ट पोजीशन में ना आ जाए। सो लेट्स स्टार्ट। राइट अप, clockwise, right down, counterclockwise, again right up, clockwise, right down, counterclockwise। ये अपनी पोजीशन में आ गया है, यू कैन सी इट। अब हम इसको बॉटम को टर्न करेंगे एंड इसको अपनी पोजीशन में लाएंगे। तो सिंपल राइट अप, क्लॉकवाइज, राइट डाउन, काउंटर क्लॉकवाइज, राइट अप, क्लॉकवाइज, राइट डाउन, काउंटर क्लॉकवाइज। ये भी अपनी पोजीशन में आ गया है। सो हम बॉटम को देन अगेन हम टर्न करेंगे एंड ये लास्ट है। सो इसको करने के बाद क्यूब सॉल्व हो जाएगा। राइट अप, क्लॉकवाइज, राइट डाउन, काउंटर क्लॉकवाइज, राइट अप, क्लॉकवाइज, राइट डाउन, काउंटर क्लॉकवाइज। अब हम इसको वापस इसकी पोजीशन में लाएंगे एंड ये आपका क्यूब हो गया सॉल्व। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। और कहीं पे प्रॉब्लम आ रही हो, यू कैन कमेंट मी, आई विल मेक अनदर वीडियो। थैंक यू।